بسم الله جل وعلا والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم مستمعین کرام اللہ تبارک و تعالی کا بہت ہی بڑا فضل و کرم اور احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں شعبان المبارک کا مبارک مہینہ عطا فرمایا اور اس میں جو ہم سے عبادات اپنی حیثیت کے مطابق اپنی طاقت کے بقدر ہم نے کر پائی اللہ سے امید ہے کہ اللہ ہماری ان عبادات کو قبول فرمائے. یہ شعبان کا مہینہ اور رمضان المبارک کا مہینہ, ان دونوں کے درمیان جو ربط ہے, اس ربط سے پتہ چلتا ہے کہ آنے والا مہینہ ایک بڑا عظیم مہینہ ہے. کیونکہ جب کوئی اہم چیز پیش آتی ہے یا کوئی اہم واقعہ ہونے والا ہوتا ہے یا کوئی بڑا پروگرام ہونے والا ہوتا ہے تو اس کی تیاری بھی اسی لیول سے اسی حیثیت کے مطابق کی جاتی ہے. مثال کے طور پر دنیاوی اعتبار سے شادی ہے یا کوئی جلسہ پروگرام ہے جب ہونا ہوتا ہے تو اس کے لیے آدمی پہلے سے تیاری کرتا ہے. ایک مہینے پہلے, دو مہینے سے پہلے اس کے لیے فکر کی جاتی ہے, اس کے لیے مشورے کیے جاتے ہیں, اس کے لیے رائے لی جاتی ہے اور اس کے لیے آدمی کو ذہنی طور پر تیار کیا جاتا ہے, جسمانی طور پر تیار کیا جاتا ہے کہ بھائی یہ واقعہ ہونے والا ہے, اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہے. مثال کے طور پر عید الفطر ہے. عید الفطر جب آتی ہے تو ہم لوگ کس طرح اس کا اہتمام کرتے ہیں کہ رمضان شروع ہوتے ہی عید الفطر کی خوشی کو سیلیبریٹ کرنے کی, عید الفطر کو منانے کی, عید الفطر کو کا استقبال کرنے کے لیے کس طرح تیاری کرتے ہیں؟ اچھے اچھے کپڑے, ساری چیزیں نہیں ہوتی ہیں. آدمی ہر اعتبار سے تیار ہوتا ہے, ذہنی اعتبار سے, فکری اعتبار سے, جسمانی اعتبار سے, کپڑے لتے کے اعتبار سے. تو اسی طرح رمضان اور شعبان کے درمیان جو ربط ہے, اس سے پتہ چلا کہ رمضان کا مبارک جو آنے والا ہے شعبان کے بعد, وہ بڑا ایک عظیم مہینہ ہے. اس کے تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی بڑی باتیں رسول نے ارشاد فرمائی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے شعبان کے مہینے سے زیادہ کسی اور مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ شعبان کے مہینے کے علاوہ, رمضان تو فرض ہے اس میں تو اللہ کے رسول رکھتے تھے, رمضان کو چھوڑ دی, شعبان کے علاوہ جو باقی دس مہینے, ان دس مہینوں کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی پابندی کے ساتھ, اتنے اہتمام کے ساتھ, بغیر کسی ناغا کے, بغیر کسی اس کے آپ پورے مہینے کے روزے رکھتے تھے شعبان. آخر ایسا کیوں تھا؟ اللہ کے رسول جبکہ اور بھی مہینوں کا اہتمام کرتے, لیکن شعبان کے مہینے کی اتنا زیادہ اہتمام آخر کیوں تھا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ شعبان کے بعد ایک ایسا مہینہ آنے والا ہے جو شہر المبارک, بڑا ہی عظیم مہینہ اور بڑا ہی مبارک مہینہ آنے والا ہے. تو شعبان جو ہے وہ رمضان کی تیاری کے لیے, جس طرح ابھی میں نے بتایا کہ کسی پروگرام کے لیے, کسی جلسے کے لیے پہلے سے تیاری کی جاتی ہے. یہ نہیں کہ جلسے کا دن آج ہے تو آج سے تیاری, نہیں, پہلے سے اس کے لیے اہتمام کیا جاتا ہے, اس کے لیے تیاریاں کی جاتی ہیں. اسی طرح رمضان کا مبارک جو آنے والا ہے, اب اس کے لیے ہم شعبان سے تیاری کرتے ہیں. پچھلے ہفتہ بھی, اس سے پہلے بھی میں نے کئی مرتبہ یہ حدیث پڑھی کہ اللہ کے رسول نے, اللہ کے رسول دعا فرماتے ہیں کہ اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان, يا الله ہمیں ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا. آخر یہ دعا کیوں نہیں, کس لیے اللہ کے رسول دعائیں فرماتے ہیں؟ یعنی جو رمضان کا مہینہ ہے وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے, اسی لیے اللہ سے خاص دعائیں, خاص
तवज्जो अल्लाह के रसूल चाहते थे कि अल्लाह ये जो मुबारक महीना आने वाला है इसकी हमें कदर करना नसीब फरमा, इसके लिए हमें तैयार फरमा, इसके लिए हमारे अंदर ताकत और कुव्वत अता फरमा, और जो इसका हक है रमजान के इस्तकबाल का जो हक है वो हक अदा करने की तौफीक नसीब फरमा। इस दुआ का मतलब ये इसीलिए शाबान के महीने में अल्लाह के रसूल जितना ज्यादा इंतजाम करते थे इबादत का, जिक्र और अज़कार का, वो किसी और महीने में अल्लाह के रसूल नहीं फरमाते। हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के रसूल आप शाबान में इतना ज्यादा क्यों इंतजाम फरमाते हैं? तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि रजब और रमजान के दरमियान के ये जो महीना है शाबान ये बहुत ही फजीलत का हामिल है। इस महीने में हमारे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मेरे आमाल इस हालत में अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाएं कि मैं रोजे से हूँ। जाहिर सी बात है, एक आदमी रोजा रखकर अगर उसके आमाल अल्लाह की दरबार में पेश किए जाएं तो फिर अल्लाह की दरबार में उसकी बड़ी अहमियत होती है। एक आमाल बगैर रोजे के पेश किए जाएं उसकी अहमियत उसकी फजीलत अर्जी होगी, उसका मर्तबा उससे कम होगा। लेकिन एक आमाल इस हालत में पेश किए जाएं कि इंसान रोजे की हालत तो उसका मकाम उसकी फजीलत और उसकी कबूलियत में फिर कोई शक नहीं बाकी रह जाए। और अल्लाह तो इखलास को देखता है, ये भी चीज है इन्नमल आमालु बिन्नियात कि आमाल का दारोमदार सब नियतों पर है। जाहिर सी बात है जो आदमी रोजा रखेगा तो अपने आमाल को इसलिए रोजा रखेगा ताकि मेरा आमाल मेरे जो जिक्र अज़कार है वो अल्लाह की दरबार में मुकम्मल तौर पर कबूल हो जाए। और रमजान के रोजे की एक अलग फजीलत, रोजा जो है खुद उसकी एक हैसियत अलग उसका एक अलग मकाम। लेकिन फिर शाबान के महीने में अगर अल्लाह के दरबार में हमारे आमाल पेश किए जाएंगे तो जाहिर सी बात है अल्लाह के यहाँ उसका मकाम उसका मर्तबा और उसकी कबूलियत में कोई शक बाकी नहीं रह जाएगा। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा इंतजाम करते थे जिक्र अज़कार का, नवाफिल का, रोजे का। मैंने अभी जो हदीस बताई है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कि रमजान के अलावा और शाबान का महीना ये दो महीने के रोजे इतनी पाबंदी के साथ अल्लाह के रसूल रखते थे कि किसी और महीने में नहीं रखते थे। तो शाबान जो है वो रमजान के इस्तकबाल का महीना है। जो नुक्ता निकलता है सारी बातों से, सारे हदीसों को लेकर, सारे आमाल को अल्लाह के रसूल को लेकर कि शाबान के महीने की फजीलत आखिर क्यों है, ये सबसे बुनियादी चीज है समझ। क्या आखिर इतना ज्यादा इंतजाम क्यों था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहां? ये इस्तकबाल का महीना हमें तैयार करना है, रमजान की तैयारी करना है, रमजान का इस्तकबाल करना है। इसलिए हमें सारे एतबार से हमें तैयार होना है रमजान के इस्तकबाल के। और वो इस्तकबाल किस तरह हो सकता है रमजान का? उसके लिए किसी पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं, उसे इस्तकबाल किसी और चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है दुनियावी एतबार से, बल्कि ज़हनी और फिक्री एतबार से हमें तैयार होना है रमजान के इस्तकबाल के। कि ये मुबारक महीना जो आ रहा है, हमने जो महीने गफलत में गुजार दिए, अब उस गफलत को हमें इस महीने में उस गफलत को नहीं करना इस महीने। जो कोताहियां, जो बुराइयां, जो खता, जो गलती हो चुकी है, अब हमें उन सारी चीजों को से इहतमाम करना है, बचना है, अपने आप को रोकना है। जो जज्बात हैं, जो ख्वाहिशात हैं, उन तमाम चीजों पर लगाम देना है। इसलिए ज़हनी एतबार से
और रूहानी एतबार से हमें तैयार होना रमजान के इस्तकबाल के। खुदा ना खास्ता अगर हमने कोई तैयारी नहीं की तो जो रमजान के महीने की जो फजीलत है, जो बरकत है, जो उसका मकाम है, हम उसको गंवा देंगे। हम उस मुबारक महीने की जो फजीलत है, जो सवाब है, जो अल्लाह ने उस पर इनामात रखे उस महीने के, हम उसको हासिल नहीं कर पाएंगे। और फिर उस महीने में रोजे रखकर, फिर उस महीने में रोजा रखने के साथ साथ कोताहियां भी होती रही, गुनाह भी होते रहे, जिस तरह इस्तेमाल होना चाहिए था उसको अगर हमने पूरा नहीं कर पाया तो फिर वो हमारा महीना जाया हो जाए। अगर पूरे इत्मीनान के साथ हमने पूरी तवज्जुहात के साथ अगर उस महीने का इस्तकबाल नहीं किया, शाबान का महीना हमें ऑफर मिला है उसकी तैयारी के लिए। एक आदमी मिसाल के तौर पर ड्राइविंग सीख रहा है, तो फौरन एक बैग जाकर उसे गाड़ी नहीं दी जाती कि लो तुम चलाओ, बस चलाओ शाहरा पर जो हाईवे उस पर गाड़ी देकर नहीं छोड़ दिया जाता, जाओ तुम हाईवे पर चलाओ गाड़ी। नहीं, पहले उसको गली में, कूचे में, किसी मैदान में जहाँ पर गाड़ियाँ नहीं चल रही वहाँ पर उसे ट्रेनिंग के लिए उसे भेजा जाता है, ताकि तुम अभी वहाँ पर गाड़ी नहीं चला पाओ, तुम्हें अभी तैयारी करना है, तुम्हें अभी सीखना है, तब जाकर फिर उसे शाहराए आम पर भेजा जाता है। तीसरी रात के महीने में जो हमें इबादत करने के लिए जो हमें तैयार होना है उसके लिए उसकी शाबान का महीना मिला है। यानी जो इबादत जिस तरीके से रोजे रखना है, जिस तरीके से हमें नफलों का इहतमाम करना है, जिस तरह कुरान की तिलावत का इहतमाम करना है, उन तमाम चीजों की तैयारी शाबान में करना है। अगर इंसान अपने आप को तैयार नहीं कर पाया तो फिर वो रमजान में जाकर फेल हो जाएगा। कामयाब कहां हो पाएगा? जो अल्लाह ने बरकात और अनवार और बरकात जो अल्लाह ने रमजान मुबारक में नाजिल फरमाई है उससे वो फायदा नहीं उठा पाएगा। इसीलिए के महीने में हमें बहुत ज्यादा इस्तेमाल करना है। यानी जितने भी खुराफात हो सकती है, जितने भी गुनाह, जितने भी खता, भी गलतियां, कोताहियां, जो गफलत हो हमारे अंदर, जो गफलत का शिकार है, उस गफलत को दूर करना है। और वो गफलत क्या है? गफलत ये हमें कोई परवाह नहीं है। रमजान का मुबारक महीना आता है ना, कितने ऐसे आदमी हैं कि महीना अगर चला भी जाता है और उनको हवा भी नहीं लगती, महीना अगर चला भी जाता है, लेकिन कितने ऐसे इंसान हैं कि उन्हें क्यों नहीं चलता कि रमजान का महीना चल रहा है? ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि उस आदमी ने शाबान में इस महीने की तैयारी नहीं की। इसीलिए जिक्र अज़्कार का इहतमाम, अभी से नफलों का इहतमाम, अभी से रोजों का इहतमाम हमें करना है। जब तक हम अपने ख्वाहिशात पर लगाम नहीं देंगे, जब तक अपने जज्बात को हम काबू में नहीं करेंगे, तब तक हम तैयार नहीं हो सकते उसके इस्तकबाल के। ये रमजान मुबारक का महीना आ रहा है, इसमें कुरान की तिलावत का इहतमाम खूब होना चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद इसी रमजान मुबारक में नाज़िल हुआ है, जो आने वाला महीना है। इसलिए जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकता है हम कुरान की तिलावत का इहतमाम करें। अभी देखिए ना, ये शाबान का महीना चल रहा है, कितने ऐसे इंसान हैं दुनिया में जिन्हें कोई परवाह नहीं, जिन्हें कोई खबर ही नहीं कि शाबान का महीना चल रहा है, हमें कुछ करना भी है, हमें कोई तैयारी भी करना है, लेकिन अगर दुनियावी एतबार से भी कोई चीज पेश आ जाए, किसी के यहाँ शादी है, उसके लिए देखिए कैसे इहतमाम होता है, कैसे इंसान दो महीने पहले, छह महीने से पहले उसका इहतमाम करना शुरू कर देता है, तैयारी करता है।
लेकिन रमजान मुबारक का महीना चल रहा है, कोई एहतमाम नहीं। उसी तरह जिस तरह गफलत की जिंदगी गुजर रही, उसी तरह हर इंसान गुजार रहा है। इसीलिए जब तक सीरत का मुताला नहीं करेंगे, सीरत का मुताला इंसानी जिंदगी के लिए, जिस तरह खाना पीना जरूरी है, इसी तरह इंसानी जिंदगी के लिए, इंसान को संवरने और बनने और सुधरने के लिए सीरत रसूल सबसे ज्यादा जरूरी है। जो इंसान सीरत को पढ़ेगा नहीं, जो इंसान सीरत का मुताला नहीं करेगा, वो इंसान मुकम्मल तौर पर जिंदगी नहीं गुजार सकता। जो अल्लाह ने जिंदगी गुजारने का तरीका हमें बताया है, वो सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद है। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बेहतरीन नमूना मौजूद है। अब हमें जिंदगी गुजारने के लिए उसी नमूने को हमें देखना है और उसी नमूने को फॉलो करना है। जिंदगी के हर हर लम्हे, जिंदगी के हर हर मैदान में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीका बताया कि किस तरह जिंदगी गुजारना है, किस तरह हमें जिंदगी को बरतना है। अगर वो चीज सीखना है तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में मौजूद आज हर इंसान सिर्फ दुनिया को समझने के लिए, दुनिया में कामयाब होने के लिए कोशिश कर रहा है। आज हर इंसान, वो कोई भी हो, किसी का यहाँ पर नाम नहीं है, किसी भी मजहबी का, किसी भी कबाइल का, किसी भी इलाके का, किसी भी शहर का, किसी भी मुल्क का, ये मजमूई एतबार से हर इंसान सिर्फ दुनियावी एतबार से कोशिश कर रहा है। हर इंसान सिर्फ दुनिया में कामयाब होना चाहेगा, आखिरत की कामयाबी का तस्वूर आज हमारे ज़हनों से, हमारे दिमागों से निकल चुका है। हम आखिरत की कामयाबी हमारे यहाँ ऐसा लगता है कि ये कोई चीज नहीं, जबकि कामयाबी तो अल्लाह पाक ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में रखा है और कुरान मजीद में रखा है। अगर यहाँ अगर मिसाल के तौर पर कामयाब भी हो गए, मिसाल के तौर पर अगर हम कामयाब भी हो गए तो कामयाबी हमारा किस काम में, यहाँ से हमें जाना भी तो है। 50 साल की जिंदगी, 60 साल की जिंदगी में अगर हम बहुत कामयाब भी हो गए, हमारे पास बहुत सारी चीजें हो गई, लेकिन वो कामयाबी करने के बाद तो यहीं पर रहेगी हमारी कामयाबी। आखिरत में उस कामयाबी का कोई मकसद नहीं, कोई हासिल कोई उसका शुमार नहीं उस कामयाबी का। अल्लाह के यहाँ उसकी कोई हैसियत नहीं है उस कामयाबी का। वो कामयाबी हमारी यहीं की यहीं धरी रह जाएगी। लेकिन अगर हमने आखिरत के एतबार से तैयारी कर ली, अगर हमने आखिरत के एतबार से अपने आप को संवार और सुधार लिया, तो फिर ये कामयाबी हमें कल कयामत के दिन फायदा देगी, इसीलिए इसीलिए कामयाबी को हमें चाहना है, तो अल्लाह पाक ने उस कामयाबी को पाने के लिए हमें वक्तन फवक्तन साल के 12 महीने में ऐसे दिन कुछ अल्लाह पाक ने हमारे लिए दे दिए हैं, जिसमें आदमी अपने आप को सुधार सकता है, अपनी गलतियों और कोताहियों पर नादिम होकर एक नए तौर पर, एक नए सिरे से अपने आमाल, जो नामा होता है, उसमें एक नए तौर पर जिंदगी शुरू कर सकता है और अपने अपने खाते में जो आखिरत का खाता हमारा चल रहा है, जो हिसाब किताब चल रहा है हमारा, उसमें हम अपने आप को एक अच्छा इंसान, एक अच्छी जिंदगी को शुरू कर सकते हैं और उस खाते में, उस नामे आमाल में हम अपना बहुत कुछ जमा करा सकते हैं, थोड़ी सी तैयारी के साथ, थोड़े से एहतमाम के साथ। अल्लाह पाक इंसानों को संवारने और सुधारने के लिए बहुत ही मौके इनायत फरमाया है, बहुत ही मौका। अगर आप हरम शरीफ में अगर नमाज पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक कहता है कि मैं यहाँ पर 1,00,000 नमाजों का सवाब दूंगा।
आखिर इतना ज्यादा अल्लाह पाक हमारे ऊपर तवज्जो फरमाता है, इतनी रहमतें, इतनी बरकतें, इतना सवाब हमें देना चाहता है अल्लाह पाक। वहीं पर मस्जिद नबवी में आप अगर एक नमाज पढ़ेंगे तो वहां पर 50,000 नमाजों का सवाब मिलेगा। इतना ज्यादा लफाक हमें सवाब देने के लिए तैयार, लेकिन हम और आप हैं कि सवाब लेना ही नहीं चाहिए। अपने खाते में ऐसा लगता है कि हमें सवाब की जरूरत नहीं। आज इंसान सवाब से भागना चाहता है, रहमत से भागना चाहता है, बरकतों से भागना चाहता है, अल्लाह पाक देना चाहते हैं सवाब, रहमतों और बरकतों में छुपाना चाहते हैं, लेकिन इंसान से भागना चाहता है। इंसान अपने आमाल से ये तसव्वुर दे रहा है कि हमें आमाल के हमें सवाब की जरूरत नहीं है, हमें अल्लाह पाक के रहमत करम की जरूरत नहीं। आज इंसान ये तसव्वुर दे रहा है अपने आमाल से, अपने किरदार से। इसीलिए हमें चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें ज़हन दिया है, हमें अक्ल दिया है, हमें सोचने और समझने की सलाहियत दी है। अल्लाह ने हमें आमाल हाथ और पैर दिए हैं, तो इन तमाम चीजों को काम मिलाकर अल्लाह पाक ने जो शाबान मुबारक का महीना हमें जो पेश खेमा दिया, रमजान मुबारक की तैयारी का, रमजान के इस्तकबाल की, तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें रमजान मुबारक के इस्तकबाल की तौफीक नसीब फरमाए, और रमजान मुबारक के महीने में जो हम इहतमाम कर सकते हैं उसके इस्तकबाल की, उसकी तैयारी का अल्लाह पाक हमें ताकत और कुव्वत दे, ताकि हम मुकम्मल तौर पर ज़हनी और फिक्री एतबार से हम तैयार हो सके, और उसका जो हक हो सकता है इस्तकबाल का रमजान मुबारक की, हम उसका हक अदा कर सके, और ज्यादा से ज्यादा अपने गुनाहों की, अपने खताओं की, अपने गलतियों पर नादिम होकर गुनाह और तौबा व इस्तगफार कर सके। अल्लाह हमारी हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अदा फरमाए। वा आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।